नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टेक अनबॉक्सिंग। सो गाइज, ये है गिव अवे का वीक 4 और मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। हम वीक 4 तक पहुँच गए हैं और गाइज आज मेरे पास बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग गैजेट्स है गिव अवे के लिए। बट गाइज उसके पहले मुझे एक प्रॉब्लम का यहाँ पे सोल्यूशन बताना है। सो बहुत सारे विनर्स जो पहले सिलेक्ट हुए हैं वो मुझे क्वेश्चन पूछते हैं, यार अभी हम तो गिव अवे विनर सिलेक्ट हो गए बट क्या हम नेक्स्ट गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्या। सो यहाँ पे मैं उनको बताना चाहता हूँ कि आप तो गिव अवे विनर सिलेक्ट हो चुके हो, तो आप नेक्स्ट 4 गिव अवे मतलब नेक्स्ट 4 गिव अवे जो होंगे उसमें आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। सो गाइज यहाँ पे मुझे ये कंडीशन क्यों रखनी पड़ रही है, क्योंकि जो बाकी के सब्सक्राइबर्स हैं उनको भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए गिव अवे के लिए। सो गाइज अगर वही विनर वापस सिलेक्ट हो तो कोई मज़ा नहीं है। और गाइज बहुत सारे लोग मुझे नीचे कमेंट्स में ये भी पूछते हैं कि अभी तुम ये रैंडमली कमेंट क्यों पिक करते हो, तुम जो सबसे अच्छा कमेंट करता है उन्हें क्यों पिक नहीं करते। सो गाइज ऐसा अगर मैं पिक करूँगा सो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यार इसने इंटेंशनली ऐसा जो है विनर सिलेक्ट किया है या फिर अपने ही कोई दोस्त लोगों को ये गिव अवे देता है। सो गाइज ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए हमारे चैनल पे। उसके लिए मैं रैंडमली यहाँ पे कमेंट्स पिक करता हूँ और वापस मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो भी पहला गिव अवे विनर जीता है उसे नेक्स्ट 4 गिव अवे में वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। अगर उसने पार्टिसिपेट करके वो विनर भी जीतता है तो भी मैं उसे विनर नहीं डिक्लेयर करूंगा, क्योंकि बाकी लोगों को भी यहाँ पे चांस मिलना चाहिए। सो गाइज बस मुझे इतना ही क्लियर करना था। और गाइज अभी हम बढ़ते हैं हमारे गैजेट्स की तरफ जो मैं गिव अवे के लिए रखने वाला हूँ। सो गाइज यहाँ पे जो सबसे पहला गैजेट है गिव अवे के लिए वो है ये HBQ i7 वायरलेस ईयरबड। सो गाइज ये सिंगल ईयर का ईयरबड है और मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की है, तो मैं आई बटन में उसकी लिंक दे दूंगा और इसका हम करने वाले हैं गिव अवे। और गाइज मेरे पास एक नहीं तो और एक प्रोडक्ट है जो है HBQ i7s वायरलेस ईयरबड्स। और गाइज ये दोनों ईयर्स के लिए है विद चार्जिंग केस। सो अगर किसको इसकी भी अनबॉक्सिंग देखनी है तो मैं आई बटन में उसकी लिंक दे दूंगा। सो गाइज ये दोनों प्रोडक्ट है मैं गिव अवे के लिए रखने वाला हूँ। और गाइज यहाँ पे और एक बम्पर प्रोडक्ट है जिसके लिए होगी एक कंडीशन। सो गाइज यहाँ पे मेरे पास एक नहीं तो 2 HBQ i7s है वायरलेस ईयरबड्स। सो गाइज इसकी जो गिव अवे है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाले हैं। सो उसके लिए है कंडीशन। सो गाइज लास्ट टाइम हमारे वीडियो पे 800 प्लस लाइक्स कंप्लीट हुए। सो गाइज ये टाइम मैं कंडीशन रखने वाला हूँ, हमारे वीडियो पे एटलीस्ट होने चाहिए 750 लाइक्स। सो जैसे 750 लाइक्स होंगे ये प्रोडक्ट भी मैं गिव अवे के लिए दे दूंगा। सो गाइज यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ ये जो दोनों प्रोडक्ट है HBQ i7 और i7s ये तो मैं गिव अवे के लिए देने ही वाला हूँ। और ये जो थर्ड प्रोडक्ट है अगर हमारे वीडियो पे होते हैं 750 लाइक्स कंप्लीट तो ये थर्ड प्रोडक्ट भी मैं गिव अवे के लिए देने वाला हूँ। सो गाइज मुझे पता है आप 750 या 1000 लाइक्स भी जरूर कंप्लीट करोगे। सो गाइज यहाँ पे मैं वापस बताना चाहता हूँ कि जो गिव अवे के कंडीशंस है एज यूजुअल पहली कंडीशंस है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो को शेयर करना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे इंपॉर्टेंट बात सब्सक्राइब करो यार। और इस वीडियो को लाइक करके शेयर करके इस वीडियो के नीचे आपको कमेंट करना है और मेरे इंस्टाग्राम को आपको फॉलो करना है और उसमें जो गिव अवे का पोस्ट है उसके नीचे आपको कमेंट करना है। जो यूट्यूब का कमेंटेड नाम है वो नाम आपको वहाँ पे मेंशन करता है, क्योंकि अगर आपको नहीं पता तो मेरे पहले गिव अवे विनर सिलेक्शन प्रोसेस देखिए, उसमें आपको पता चलेगा कि कैसे आपको नाम वहाँ पे मेंशन करना है। सो वापस मैं यहाँ पे बताता हूँ, अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक शेयर और नीचे कमेंट कीजिए और इंस्टाग्राम को मेरे फॉलो करके उस पोस्ट को लाइक करके उसके भी नीचे कमेंट करना है कि आपका यूट्यूब का नाम क्या है। सो गाइज यही बस प्रोसीजर है गिव अवे की। आई होप आपको समझ में आया होगा और जो विनर जीते हैं उनको भी समझ में आया होगा कि नेक्स्ट 4 गिव अवे में आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे हमें सबको देने हैं चांस हमारे चैनल पे गिव अवे जीतने के लिए। सो गाइज बस इतना ही था आज की वीडियो के लिए। आई होप ये गिव अवे आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। और गाइस मैं इंस्टाग्राम की बात करता हूँ यार, फेसबुक पेज भी जाके प्लीज़ लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।